जिराफ दुनिया का सबसे ऊंचा जमीनी जानवर है। एक वयस्क जिराफ की ऊंचाई लगभग 18 फीट तक हो सकती है, जो एक 2 मंजिला इमारत के बराबर है। इनकी जीभ 21 इंच तक लंबी होती है और इसका रंग गहरा नीला या काला होता है। यह जीभ इतनी मजबूत होती है कि वे कांटों के बीच से भी पत्तियां आराम से तोड़ लेते हैं। हैरानी की बात यह है कि जिराफ की इतनी लंबी गर्दन में भी सिर्फ 7 हड्डियां ही होती है, इतनी एक इंसान की गर्दन में होती है। बस इनकी हड्डियां साइज में बहुत बड़ी होती है। ऊंचाई तक खून पहुंचाने के लिए जिराफ का दिल बहुत बड़ा और मजबूत होता है। इसका वजन लगभग 11 किलोग्राम होता है और ये 1 मिनट में 60 लीटर खून पंप कर सकता है। मादा जिराफ खड़े होकर बच्चे को जन्म देती है, तब बच्चा पैदा होते ही लगभग 5 फीट की ऊंचाई से जमीन पर गिरता है, फिर भी उसे चोट नहीं लगती। जैसे इंसानों के फिंगरप्रिंट्स अलग होते हैं, वैसे ही किन्हीं भी 2 जिराफ के शरीर के धब्बे स्पॉट्स एक जैसे नहीं होते। हर जिराफ का डिजाइन यूनिक होता है। आप जानते हैं जिराफ को पसीना नहीं आता। उनके शरीर की बनावट ऐसी होती है कि वे बिना पानी के ऊंट से भी ज्यादा दिनों तक जीवित रह सकते हैं। जिराफ बहुत कम सोते हैं, दिन में मुश्किल से 30 मिनट से 2 घंटे। सबसे मजेदार बात यह है कि वे ज्यादातर खड़े होकर ही सोते हैं।